Hello friends, welcome back to my YouTube channel Medical Study, and in this video we are going to discuss about the heart sound. Okay, हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हार्ट साउंड के बारे में। देखिए हमारा हार्ट जो है आवाज़ करता है, डॉक्टर सुनता है स्टेथोस्कोप लगा के। तो वो हार्ट साउंड जो है वो कैसे आता है और क्या उसके पीछे का रीज़न होता है, ये हम इस बारे में पढ़ेंगे। और कितने टाइप के जो हैं हार्ट साउंड आते हैं हमारे हार्ट से। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए, चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। ठीक है, सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं हार्ट साउंड की कि डेफिनेशन क्या होती है। ठीक है, डेफिनेशन मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। देखिए, हार्ट साउंड्स आर साउंड्स दैट प्रोड्यूस्ड बाय मैकेनिकल एक्टिविटीज़ ऑफ हार्ट ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। ठीक है, यानी कि हर कार्डियक साइकिल में जो मैकेनिकल एक्टिविटीज़ होती है हार्ट में, ठीक है, उसकी वजह से क्या होता है, हमारे हार्ट जो है साउंड प्रोड्यूस करता है, जिसको हम हार्ट साउंड के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब कार्डियक साइकिल जो है मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि कार्डियक साइकिल क्या होता है। उसमें हमने डिस्कस किया था कि ब्लड फ्लो जो है वो हार्ट में कैसे होता है। ठीक है, उसमें हमने डिस्कस किया था। यहाँ पर देखिए, थोड़ा सा मैं आपको रिवीजन करवा दूँ। ठीक है, ये मान लीजिए ये हमारे क्या हैं, ये हमारे एट्रिया है और ये जो है हमारा वेंट्रिकल है। ठीक है, ठीक उसी प्रकार यहाँ भी थोड़ा सा डायग्राम ऐसे ही है, देख लीजिएगा। ठीक है, तो ये हमारा हार्ट है। ठीक है, ये हमारा राइट एट्रियम होगा, ये हमारा लेफ्ट एट्रियम होगा, ये हमारा राइट वेंट्रिकल हो गया, ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया। तो ठीक है, कार्डियक साइकिल में हमने बात करी थी कि किन किन फेज़ों से जो है हमारा होके ब्लड जो है फ्लो करता है हार्ट में। ठीक है, तो हमने बताया था कि एट्रियम से पहले क्या आता है, राइट एट्रियम में ब्लड आता है हमारा सुपीरियर और इन्फीरियर वेना कोवा से। ठीक है, फिर हमारा यहाँ पर जो है क्या होता है, एक वॉल्व होते हैं। ठीक है, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व होते हैं दोनों साइड में। ठीक है, इसको बाइकस्पिड वॉल्व बोला जाता है और इसको जो है ट्राइकस्पिड वॉल्व बोला जाता है। तो इनको होते हुए एट्रियम से जो है ब्लड जाता है हमारा वेंट्रिकल्स में, दोनों वेंट्रिकल में जाता है ब्लड। और वेंट्रिकल से जो है हमारा पुश करता है ब्लड, वेंट्रिकल पुश करता है हमारा पल्मोनरी आर्टरी में और हमारा एओर्टा में। ठीक है, तो यहाँ पर जो है दो वॉल्व यहाँ पर भी प्रेजेंट होते हैं, पल्मोनरी वॉल्व और एओर्टिक वॉल्व। ठीक है, तो इन्हीं वॉल्व के कारण जो है इस ब्लड फ्लो, ऐसे ब्लड फ्लो जो होता है, तो इसकी वजह से जो है साउंड प्रोड्यूस होता है, जिनको हम जानते हैं हार्ट साउंड के नाम से। ठीक है, अब देखिए उसके बाद आता है कि हाउ हार्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस। हार्ट साउंड जो है कैसे प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर 1 इसका रीज़न है कि फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डियक चैम्बर। ठीक है, ब्लड के फ्लो होने के कारण जो है कार्डियक चैम्बर्स में जो है हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। एक ये नंबर 1 रीज़न है। नंबर 2 रीज़न है इसका कॉन्ट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल्स। ठीक है, जो कार्डियक मसल्स होती है हमारी हार्ट में पाई जाती हैं, उनके कॉन्ट्रैक्शन के कारण भी जो है हमारे जो हैं हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, नंबर 3 है हमारा क्लोजर ऑफ वॉल्व्स ऑफ द हार्ट। हमने बात करी थी कि हार्ट में जो है वॉल्व्स होते हैं, तो इनके क्लोज होने पे, ठीक है, इनके क्लोज होने पे जो है वो हमारा हार्ट साउंड प्रोड्यूस करता है। और देखिए एक बात ध्यान रखिएगा, वॉल्व के खुलने की कभी भी जो है आवाज़ नहीं होती है। ठीक है, वॉल्व के हमेशा बंद होने की आवाज़ आती है। ठीक है, तो ये 3 हमारे मेन रीज़न हैं जिसके कारण हमारे हार्ट साउंड प्रोड्यूस होते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए डिफरेंट हार्ट साउंड। ठीक है, डिफरेंट हार्ट साउंड की कितने हार्ट साउंड जो है हमारा हार्ट जो है प्रोड्यूस करता है। ठीक है, तो देखिए देयर आर 4 हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस ड्यूरिंग कार्डियक साइकिल। क्या है, हमारे हार्ट साउंड्स में जो है 4 टाइप के आपको हार्ट साउंड सुनाई देते हैं, 4 साउंड जो हैं सुनाई देते हैं। ठीक है, उनमें से क्या होता है, नंबर 2 जो है वो हमारे ऑडिबल होते हैं। ठीक है, और 2 जो हैं हमारे इनऑडिबल होते हैं। ठीक है, 2 हमारे ऑडिबल होते हैं, 2 इनऑडिबल होते हैं। साउंड चारों ही आते हैं, लेकिन नॉर्मली जो है स्टेथोस्कोप से जो हमें फर्स्ट सेकंड साउंड जो है सुनाई देते हैं। थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड जो है उनको सुनने के लिए हमें स्पेशल माइक्रोफोन की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, और ये जो फोर्थ हार्ट साउंड है, ये जो है पैथोलॉजिकल कंडीशन जब होती है हार्ट में, उसके दौरान जो है हमें सुनाई देती है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। ठीक है,
तो सबसे पहले हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड। देखिए फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में मैंने कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं, ठीक है, देखते हैं। इट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, ठीक है। इसका प्रोड्यूस होने का कारण क्या है, यानी कॉज क्या है, किस वजह से जो है हार्ट साउंड, ये फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, उनका जो है रीज़न है एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व के क्लोज होने का, ठीक है। जब हमारे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व जो है क्लोज होते हैं तो हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड आता है, ठीक है। कार्डियक साइकिल में देखिए ये यहाँ पर एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व होते हैं, इन दोनों को मिला के एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व होती है, यानी कि एट्रियम और वेंट्रिकुलर के बीच में जो वॉल्व होते हैं उनको हम एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व होते हैं। और जब ये वॉल्व क्या होते हैं, क्लोज होते हैं, तो हमारा फर्स्ट हार्ट साउंड आता है, ठीक है। इट प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड, जो आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड होता है हमारा कार्डियक साइकिल का, उसके दौरान जो है ये प्रोड्यूस होता है, ठीक है। आइसोवॉल्यूमेट्रिक पीरियड आपको कार्डियक साइकिल से समझ आ जाएगा, तो प्लीज़ मेरी वो कार्डियक साइकिल वाली वीडियो ज़रूर देखें, उससे आपको बहुत क्लियर हो जाएगा हार्ट साउंड, ठीक है। देखिए अगला पॉइंट है इसका, इट रिसेंबल द स्पोकन वर्ड लब। इससे जो साउंड निकलता है वो कैसा होता है हमारा, लब, उसको बोलते हैं हम लब। हार्ट से जो फर्स्ट साउंड आता है वो कैसी आवाज़ करता है, लब, ठीक है। इट इज़ लॉन्ग, यानी कि थोड़ी लंबी होती है, और लो पिच साउंड है, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन जो है फर्स्ट हार्ट साउंड की वो है हमारी 0.1 to 0.117 सेकेंड, ठीक है। ये हमारे फर्स्ट हार्ट साउंड हो गया, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं सेकेंड हार्ट साउंड को, कि सेकेंड हार्ट साउंड के क्या क्या रीज़न होते हैं, क्या उनकी विशेषताएं हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए, इट इज़ प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्व, ठीक है। सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो हमारा प्रोड्यूस होता है क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्व। जब हमारे सेमिलुनर वॉल्व क्लोज होते हैं तो उनके कारण जो है हमारा सेकेंड हार्ट साउंड जो है प्रोड्यूस होता है, ठीक है। इट रिसेंबल विद द स्पोकन वर्ड डब। ये कैसा साउंड देता है, डब साउंड देता है। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो देता है लब और दूसरा डब। तो ऐसे ही साउंड जो है आता है हमारी बॉडी में, ज़्यादातर हमें दो ही सुनाई देते हैं, लब डब करके सुनाई देते हैं, ठीक है। इट कैन बी हियर्ड बाय स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप से आसानी से जो है ये सुने जा सकते हैं, ठीक है। और टाइम पीरियड जो है सेकेंड हार्ट साउंड का वो है हमारे 0.1 to 0.14 सेकेंड है, ठीक है। ये कुछ पॉइंट है, इनको आप याद कर लीजिएगा, आपको एग्जाम में जो है आसानी हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए थर्ड हार्ट साउंड आता है। थर्ड हार्ट साउंड क्या है हमारा, प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग एट द रैपिड फिलिंग पीरियड, यानी कि जो रैपिड फिलिंग पीरियड होता है कार्डियक साइकिल का, यानी कि जिस टाइम फीलिंग हो रही होती है उस टाइम जो है ये हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। इट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स, ठीक है। वेंट्रिकल में जब ब्लड फिलिंग हो रही होती है तो उस टाइम पे जो है हमारा थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। इट इज़ इनऑडिबल बाय स्टेथोस्कोप, ठीक है। ये क्या होता है हमारा, इनऑडिबल होता है, स्टेथोस्कोप से हम इसको नहीं सुन सकते हैं, ठीक है। यानी कि इनको सुनने के लिए हमें क्या ज़रूरत होती है, एक स्पेशल माइक्रोफोन की ज़रूरत होती है, ठीक है। और टाइम ड्यूरेशन की अगर बात करें थर्ड हार्ट साउंड की, तो टाइम ड्यूरेशन इसकी होती है 0.17 to 0.1010 सेकेंड, ठीक है। अगला आता है हमारा साउंड फोर्थ हार्ट साउंड, ठीक है। फोर्थ हार्ट साउंड देखिए, इट इज़ एन इनऑडिबल साउंड, ठीक है। ये भी क्या है, इनऑडिबल साउंड है, यानी कि इसको हम सुन नहीं सकते हैं स्टेथोस्कोप से, ठीक है। ऑडिबल इन पैथोलॉजिकल कंडीशंस, ठीक है, मतलब कि वैसे नॉर्मली हमें फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई नहीं देता है। जब कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है, या मतलब पैथोलॉजिकल मतलब या कुछ बीमारी वगैरह या कुछ भी प्रॉब्लम आ जाती है हार्ट में, तो हमें फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देता है, ठीक है। इट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द एट्रियल मसल ड्यूरिंग सिस्टोल, ठीक है। यानी कि जब एट्रियल सिस्टोल होता है, एट्रियल का कॉन्ट्रैक्ट होता है, उस टाइम पर जो है हमारा फोर्थ हार्ट साउंड जो है वो प्रोड्यूस होता है, हियर्ड आफ्टर फर्स्ट हार्ट साउंड। जैसे ही फर्स्ट हार्ट साउंड आता है उसके तुरंत बाद जो हमें फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई देता है, ठीक है। इसका टाइम ड्यूरेशन अगर देखें तो टाइम ड्यूरेशन है इसकी 0.02 to 0.04 सेकेंड, ठीक है। तो ये हमारे पूरे हार्ट साउंड हैं। इनके देखिए कुछ पॉइंट जो मैंने लिखे हैं, इनको आपको याद रखना है कि किस वजह से जो है ये प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है, कैसा साउंड आता है, ऑडिबल है या नहीं है स्टेथोस्कोप से, और टाइम ड्यूरेशन इनका कितना है, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको कार्डियक साइकिल की जो है वीडियो वो देखनी पड़ेगी, तो प्लीज़ कार्डियक साइकिल वाली वीडियो ज़रूर देख लें, ठीक है। थैंक यू।